वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की वीडियो इलेक्ट्रिकल सर्किट जोन में आयरन इस्त्री के ऊपर है। अक्सर आपके घर में बच्चों से इस्त्री गिर जाती है या आप इसको ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, इसके अंदर से साउंड पैदा होता है, वाइब्रेशन पैदा होती है। इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी बॉडी के ऊपर 2 स्क्रू लगे होते हैं, उसको आप टाइट करें, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। सेकंड नंबर पर इसके अंदर एक ट्राइएंगल जो बेल्सिंग होता है, इसके ऊपर 3 स्क्रू लगे होते हैं। अक्सर उसके अंदर से एक स्क्रू लूज होने की वजह से या वो टकरा रहा होता है बॉडी के साथ या वो इसके अंदर गिर जाता है। इसको आप निकाल के इसको टाइट करेंगे, इससे भी आप ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैंने एक क्लिप के जरिए प्रैक्टिकल करके एक्सप्लेन किया है, इसकी वाइब्रेशन शो करवाई है। इसके बाद इसके अंदर फर्स्ट इसके जो बॉडी है उसके स्क्रू को टाइट किया। उसके बाद सेकंड पर इसके लास्ट पर मैंने इसके जो 3 ट्राइएंगल जिसको बेल्सिंग कहा जाता है उसको खोल कर उसको मैंने टाइट किया। एक स्क्रू बॉडी के अंदर था, वो मैंने आपको शो कराऊंगा ताकि फ्यूचर में अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आए आप इसको घर में सोल्व कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आपके लिए एज ए नॉलेज है। डियर फ्रेंड, जैसे कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये मेरे पास एक आयरन है, इसके अंदर एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, वो आपसे शेयर करता हूँ। मैं जैसे इसको कपड़े प्रेस कर रहा था, ये देखें इसके अंदर से पार्ट आवाज़ आ रही है, लेकिन ये हमारी आयरन प्रॉपर वर्क कर रही है। इसको हम चलाते हैं, इसकी आयरन की रोशनी ये देखें, हर चीज़ इंडिकेशन इसकी ऑन हो रही है, हर चीज़ प्रॉपर वर्क कर रही है। ये मैं कपड़े प्रेस कर रहा हूँ, देखिए इसके साथ साथ ये साउंड पैदा कर रही है। साउंड को कैसे सोल्व कर सकते हैं ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। अक्सर हमारे घर में बच्चों से ये आयरन गिर जाती है या ये ज़्यादा इस्तेमाल होने की वजह से इसके अंदर जो बेल्सिंग वाला जो जिस पर बेल्सिंग होकर रखते हैं हम, उसका स्क्रू 3 स्क्रू लगे होते हैं ट्राइएंगल की सूरत में, कोई एक लूज़ हो जाता है या वो उतर जाता है फ्रेम से, ये इस तरह की आवाज़ आएगी। ये देखें, ये आवाज़ आने का मकसद यही है कि इसके अंदर जो बेल्सिंग है ना उसका स्क्रू उतर चुका है। इसको हम टाइट करेंगे तो ये हमारा ये प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएगी। ये घर में भी कर सकते हैं। यहाँ से आप इसका कवर खोल लेंगे और इसके 2 स्क्रू हैं, ये बॉडी अलहदा करेंगे। इसके बाद नीचे फ्रेम है, फ्रेम के ट्राइएंगल सिमत में जो होते हैं उसके ऊपर स्क्रू लगे होंगे, उसको आप खोल कर टाइट करेंगे, दोबारा लगाएंगे, अगर उतरा होगा तो ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जो इस तरह की आ रही है, ये जो आवाज़ आ रही है ये ख़त्म हो जाएगी। मैं आपको खोल कर रिपेयर करके आपको शो कराऊंगा ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। अभी मैं ये आयरन से कपड़े प्रेस कर रहा था, ये आवाज़ आई थी, तो मैं इसको कैसे सोल्व कर सकता हूँ ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। अभी मैं ये काम कंप्लीट करके इसको दोबारा रिपेयर करके आपसे शो करवाऊँगा। वीडियो को लास्ट तक देखें, आपके लिए एज ए नॉलेज है। डियर फ्रेंड, जैसे कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये मेरे पास आयरन है और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है ये शोर पैदा करती है जब इसको हम मूव करते हैं। क्लिप में आपने देखा होगा। इसको हम कैसे सोल्व कर सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, इसकी प्लेट, ये जो प्लेट है जो इससे यहाँ से कनेक्शन खोलेंगे और यहाँ तो आप फर्स्ट नंबर पर ये चीज़ क्लियर कर लें, ये आप कवर को उतार लें। ये मैंने उतार लिया था। इसके ये जो 2 स्क्रू लगे होते हैं, कभी कभार ये लूज़ हो जाते हैं। इसको हम चला चला के मूव कर करके ये हमारे ना ये लूज़ होने की वजह से भी ये जो है साउंड पैदा करती है। इसको हम टाइट करेंगे, इससे भी हमारी प्रॉब्लम कभी कभार सोल्व हो जाती है। हमें डीपली जाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर हम इसको टाइट करने से हमारी आवाज़ नहीं कंट्रोल होती तो हम इसको प्रॉपर फ्रेम को खोलेंगे, ये 2 स्क्रू खोलेंगे, ये वाला फ्रेम खोलेंगे। इसके बाद इसके नीचे वाला बेल्सिंग वाला पॉइंट आता है, उसको हम टाइट करेंगे। कभी कभार उसके अंदर हमारा स्क्रू ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से या गिरने की सूरत में नीचे गिर जाता है, इसको हम टाइट करेंगे। ये हमारा जो मसला है वाइब्रेशन वाला या इसके अंदर जो साउंड पैदा हो रहा है, इसके अंदर जो डिफरेंट तरह की जो मूवमेंट हो रही है वो सॉल्व हो जाएगी। अभी मैं आपको इसको खोल कर चेक करवाऊंगा इसके अंदर जो साउंड है वो कैसे आप रिकवर कर सकते हैं। डियर फ्रेंड, फर्स्ट ऑफ ऑल जो है आपने ये जो कवर है इसका जैसे उतार लेते हैं, उसके बाद आपने ये वाला स्क्रू 4 साइड आप पेचकस लेंगे, इसकी मदद से आपने इसको टाइट करना है। अगर ये टाइट होने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो फिर तो मसला आपका सॉल्व हो गया, यहीं से सॉल्व हो जाएगा। ये देखें अक्सर ये लूज़ होता है, इसको आपने टाइट करना है। ये देखें, ये टाइट करने से भी ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर ये सॉल्व ना हो, इसको आपने अच्छी तरह टाइट करना है। ये 2 स्क्रू जो होते हैं इसको आप अच्छी तरह बॉडी के साथ टाइट करेंगे, इससे भी ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ये वाइब्रेशन जो हो रही होती है, साउंड जो पैदा कर रही होती है, इसको हम यहाँ से भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर यहाँ से सॉल्व ना हो तो इसके अंदर हमारे 3 स्क्रू जो होते हैं उसकी वजह से भी ये आवाज़ आ रही होती है। अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ, लेकिन इसका ज़्यादातर मसला जो होता है ये टनल मसला होता है। इसके अंदर से जो आवाज़ आ रही होती है इसको हम ऐसे सॉल्व करेंगे कि इसको हम दोनों स्क्रू खोलेंगे। अक्सर हमारा इसके बॉडी के अंदर इसका एक स्क्रू गिरा होता है, उसको हम निकाल कर दोबारा अपनी जगह पर लगाएंगे, ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। डियर फ्रेंड्स, मैंने इसकी बैक साइड वाला ये स्क्रू खोल लिया है ताकि मेरी वीडियो शार्ट से शार्ट हो। इसको मैं खोलने के बाद इसको अलहदा करूँगा, इसका ये प्लेट जो है मेरी उतर जाएगी। इसके बाद ये हमारा इंडिकेटर लाइट की जो है
जो बल्ब को शो करवाता है, ये इसका बल्ब का आ जाएगा। इसको हम अलहदा करेंगे। इसके बाद ये हमारा इसकी जो मेन पावर है, ये जो 2 टर्मिनल हैं ये केबल वाले, इसको हम अलहदा करेंगे। ये देखें, इसकी वायर को अलहदा करेंगे, ये हमारा फ्रेम निकल आएगा। ये ऊपर 2 स्क्रू खोलेंगे। स्क्रू खोलने के बाद ये इसके अंदर जो हमारा बैलेंसिंग वाला है, अक्सर हमारा स्क्रू इसके अंदर बॉडी के अंदर गिरा होता है, लूज़ होने की वजह से इसको हम सोल्व करेंगे, जिसकी वजह से इसके अंदर वाइब्रेशन हो रही है। इसको हम कैसे सोल्व कर सकते हैं, ये मैं आपको सोल्व करना शेयर करूंगा। आप अपने घर में भी आयरन को ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने जैसे कनेक्शन खोलेंगे आप वैसे लगाएंगे। इसके जो है वायर को आप जैसे खोल कर लगा रहे हैं, अगर आप फर्स्ट टाइम काम कर रहे हैं तो इसके ऊपर टैग लगा लें। आपकी फर्स्ट वायर यहाँ पर लगी है, सेकंड यहाँ पर लगी, जो जैसे आपको इजी लगता है। ये फ्रेम खोलेंगे, ये 2 स्क्रू खोलेंगे। फ्रेम खोलने के बाद इसके अंदर बैलेंसिंग वाला होता है ट्रायंगल, उसके अंदर 2 ज़्यादातर हमारे जो स्क्रू लगे होते हैं वो 3 स्क्रू लगे होते हैं। 2 हमारे इसके ऊपर लगे होते हैं फ्रेम के ऊपर, 3 हमारे इसके नीचे लगे होते हैं। अक्सर उसमें से एक लूज़ हो जाता है या उसकी वाइब्रेशन टकरा रही होती है या बॉडी के अंदर गिरा होता है, उस सूरत में ये हमारा मसला आता है। इसको हम इजीली सोल्व कर सकते हैं। अभी मैं इसकी पावर को अलहदा करूँगा, केबल को अलहदा कर लूँगा। उसके बाद ये फ्रेम मेरा बाहर निकल आ जाएगा। इस स्क्रू को खोल के मैं अंदर वाला बैलेंसिंग वाला आपको शो करवाता हूँ। फ्रेंड्स, ये मैंने इसकी केबल को अलहदा कर लिया है। ये 2 वायर थी, ये केबल मेरी अलहदा हो गई है। और इसके जो स्क्रू हैं इसको अपने पास सेव कर लें। और ये इसका फ्रेम जो है, ये इंडिकेटर लाइट भी आप खोल लेंगे। इसके बाद जैसे आप खोल रहे हैं, अगर न्यू है इसके ऊपर आप मार्किंग कर लें, टैग लगा लें, ताकि आपके लिए मुश्किल ना हो। अगर आपको इसके बारे में हाउ नो है फिर तो टेंशन नहीं है, तो आप इसको आप अलहदा कर लेंगे, स्क्रू को सेव कर लें। इसके बाद इंडिकेटर लाइट को उतार लें। ये फ्रेम के 2 स्क्रू है, इसको खोल कर आप फिर इसके अंदर जो है बैलेंसिंग वाले पॉइंट को चेक करेंगे, ताकि अगर इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, स्क्रू गिरा है, इसको आप टाइट कर लेंगे। ये फ्रेंड्स, ये मैंने इंडिकेटर लाइट भी मैंने जो है इसको निकाल लिया है। अभी मैं फ्रेम के 2 स्क्रू खोलूँगा। ये 2 स्क्रू जो लगे हैं इसको मैं लूज़ करूँगा, ये देखें, और इसको लूज़ करूँगा इस तरह। ये मेरा जो है फ्रेम उतर जाएगा। ये देखें, ये 2 स्क्रू हैं, ये अलहदा हो गए। ये देखें, ये मेरा फ्रेम उतर गया है। जो 2 स्क्रू यहाँ पर आते हैं, ये हमारा रॉड है, इसको हम अपग्रेड करवाते हैं। इसके बाद हमने इसका कवर खोल कर आपको चेक करवाऊंगा। अक्सर हमारा स्क्रू जो है इसके नीचे गिरा होता है। डियर फ्रेंड्स, ये मैंने इसका फ्रेम को अलहदा कर लिया, ये वाला फ्रेम अलहदा हो गया है। और अभी ये ऊपर वाला कवर आ जाएगा, इसको रिमूव करूँगा। ये देखें, ये इसको अलहदा करते हैं। और ये देखें, वही बात हुई जिसका मुझे डर था। ये देखें, ये एक जो स्क्रू यहाँ लगा है, ये ट्रायंगल टाइप आ जाती है। एक स्क्रू लगा हुआ है, एक स्क्रू ये है, ये स्क्रू मिस है। ये देखें, ये स्क्रू मेरा, ये देखें, ये पड़ा हुआ है। ये जिसकी वजह से ये सोंड पैदा कर रहा है। जब इसको हिलाते हैं तो ये बॉडी के साथ, इसके साथ टच होता है और ये अंदर सोंड पैदा कर रहा है। इस बॉडी के साथ इसका सोंड पैदा हो रहा है। अभी ये मैं इसको दोबारा अपनी जगह पर लगाऊंगा। अक्सर ये हमारा लूज़ होने की वजह से गिर जाता है, या बच्चों से गिरने की वजह से ये लूज़ होते होते आस्ता आस्ता ये बॉडी के अंदर गिर जाता है। इसको मैं अब टाइट करूँगा। ये छोटा सा मसला है, जैसे आपने आयरन खोली है उसी तरह हम दोबारा आयरन को फिट कर लेंगे। ये छोटी सी प्रॉब्लम आप घर में सोल्व कर सकते हैं। ये मेरा स्क्रू पड़ा हुआ है, इसको मैं निकाल लूँगा। ये देखें, ये स्क्रू पड़ा हुआ है, इसको मैं ये स्क्रू की वजह से मेरा प्रॉब्लम मसला आया हुआ है, इसको मैं सोल्व करूँगा। दोबारा इसको अपनी जगह पर लगाऊंगा और टाइट करूँगा, सारे स्क्रू को टाइट करूँगा, ताकि ये मेरा प्रॉब्लम जो थी वो सोल्व हो जाए। ये देखें, इसके साथ वाशर लगी है और जिसकी वजह से ये साउंड पैदा कर रहा है। अभी मैं इसको टाइट करके आपको शो करवाऊँगा और ये मेरा मसला जो था वाइब्रेशन वाला, इसके अंदर जो साउंड पैदा हो रही थी, ये मेरी क्लियर हो जाएगी। अभी मैं इसको वाशर लगा कर प्रॉपर टाइट करूँगा। ये देखें, यहाँ पर लगाएंगे और इसको प्रॉपर टाइट कर लेंगे। ये जस्ट आप घर में भी ये काम कर सकते हैं, मुश्किल नहीं है। आप इस घर में खोलेंगे, इसको जैसे खोलेंगे आप वैसे इसको आप टाइट कर लेंगे। ये टाइट कर लेंगे, फिर दूसरे स्क्रू को भी एक नज़र मार लें ताकि ये टाइट हो। ये बिल्कुल टाइट होना चाहिए ताकि कहीं से लूज़पन ना आए। ये टाइट हो चुका है। ये इतना सा काम था जिसकी वजह से हमारी आयरन के अंदर वाइब्रेशन शुरू हो रही थी और इसके अंदर शोर पैदा हो रहा था। इसको आप घर में सोल्व कर सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, ये मैंने तमाम चीज़ें आयरन की ओपन की हुई हैं। ये मेरे पास का फ्रेम आ जाता है जिसको हम बैलेंसिंग कहा जाता है। ये थर्मोस्टेट आ जाती है, ये लीवर आ जाता है। इसके बाद ये हमारे पॉइंट्स आ जाते हैं, ये इंडिकेटर आ जाता है, ये हमारी केबल आ जाती है। इसके बाद ये इंडिकेटर लाइट की जो है थ्रो करवाती है, वो शो करवाती है, वो आ जाती है। ये फ्रेम आ जाता है, ये बैक कवर आ जाता है, ये फ्रेम आ जाता है।
जैसे खोला था वैसे दोबारा असेंबल करके आपको शो करवाऊंगा। इसके अंदर जो वाइब्रेशन थी वो ख़त्म होगी। ये 3 स्क्रू जो हैं महीने में एक बार लाजमी टाइट करें। इसके अलावा ये बॉडी के ऊपर भी जो स्क्रू लगे होते हैं इसको भी आप टाइट करें। ये जो वाइब्रेशन होती है या साउंड पैदा कर रही होती है या डिफरेंट तरह की आवाज़ आ रही होती है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। मेरी आज की जो वीडियो थी वो आयरन के ऊपर जो वाइब्रेशन जो साउंड पैदा कर रही है उसको आप घर में ही सॉल्व कर सकते हैं। अभी मैं सिंबल करके आपको चेक करवाऊँगा इसको कैसे आप सॉल्व किया। आपने इसको अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुताबिक कैसे इसको दोबारा रीन्यू करके आप चला सकते हैं। अभी मैं इसको संभल करके आपको शो करवाऊँगा। ये मेरी आयरन प्रॉपर वर्क करेगी। डियर फ्रेंड, फर्स्ट ऑफ ऑल ये मैंने इसका कवर ये लगा दिया है। उसके बाद ये नेक्स्ट कवर ये आ जाएगा। उसके बाद मैं इसके कनेक्शन करूँगा। स्टेप बाय स्टेप तमाम चीज़ें आपको शो कराऊँगा। ये अब मेरी आयरन कंप्लीट जो है बंद करके इसको चला कर चेक करवाऊँगा। ये इसके अंदर जो वाइब्रेशन थी, जो साउंड था वो ख़त्म हो चुका है। डियर फ्रेंड, ये मैं दूसरा कवर भी लगा दिया है। ईज़िली लग जाता है जैसे आपने खोला है। इसके ये स्क्रू आ जाएंगे, इसको आप टाइट करेंगे और इसके बाद ये मेरा ये वाला सिस्टम क्लियर हो जाएगा। उसके बाद मैं ये कनेक्शन करूँगा और इसको प्रॉपर करके मैं इसको क्लोज़ करके आपको चेक करवाता हूँ। डियर फ्रेंड्स, ये मैं 2 स्क्रू लगा लूँगा। ये बॉडी के जो ऊपर वाले 2 स्क्रू होते हैं इसको अच्छी तरह टाइट करेंगे। नीचे वाले 3 स्क्रू भी टाइट कर लिए। ये भी 2 स्क्रू जो है प्रॉपर टाइट करने के बाद आगे मैं ये वायर लगाऊंगा, इंडिकेटर लाइट लगाऊंगा। उसके बाद इसका कवर लगा के क्लोज़ कर लूँगा और मैं आपको चला कर चेक करवाऊँगा। इसके अंदर जो साउंड था वो ख़त्म हो चुका है। जो एक स्क्रू गिरा था उसको मैंने प्रॉपर टाइट कर ये जो प्रॉब्लम थी इसको मैंने सॉल्व कर लिया। अभी मैं ये मुकम्मल वायरिंग करके आपको शो करवाऊँगा। डियर फ्रेंड्स, ये मैं देखें इसकी मुकम्मल वायरिंग कर ली है। ये देखें इसके मैंने स्क्रू पावर के इंडिकेटर के लगा के रेडी कर लिया। मैं अभी इसकी ड्रेसिंग करूँगा। इसके बाद इसको कवर लगा के इसको क्लोज़ कर लूँगा और ये मेरी आयरन वाली जो प्रॉब्लम थी ये सॉल्व हो जाएगी और ये नॉर्मल वर्क के मुताबिक ये काम कर सकती है। अभी मैं इसके ये कवर लगा दूँगा। उसके बाद ये मेरी अंदर जो प्रॉब्लम आ रही थी इसके आयरन के अंदर वाइब्रेशन की और साथ इसके अंदर जो आवाज़ आ रही थी, साउंड पैदा कर रही थी, वो ख़त्म हो चुकी है। अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ इसको कवर करके। डियर फ्रेंड्स, ये मेरी आयरन को मैंने कवर लगा कर प्रॉपर कर लिया है। अभी इसके अंदर जो साउंड था वो ख़त्म हो चुका है। कोई वाइब्रेशन नहीं है, कोई साउंड नहीं है, क्योंकि प्रॉपर काम किया, प्रॉपर वर्क किया। उसके बाद ये मेरी आयरन जो है ठीक वर्क करेगी और मैं इसको जो है महीने में एक बार इसकी बॉडी वाली फ्रेम, अंदर वाले फ्रेम को एक बार टाइट कर लिया करूँगा। क्योंकि इससे क्या होता है कि आपकी अगर ये आयरन ज़्यादा इस्तेमाल होने की वजह से ये लूज़ पड़ना ये ख़त्म हो जाएगा और इसकी जो है ग्रिप ये प्रॉपर रहेगी। मेरी वीडियो को इसी तरह लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को इसी तरह वॉच कीजिए। मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे शेयर करता रहता हूँ। थैंक यू।